नाज़रीन, दिल अपना पाकिस्तान के साथ इंतखाब अहमद आज यहाँ पे रेड एफएम के सामने, यहाँ पे रेड एफएम, इस्लामिक रिलीफ और पीसीसीए ने मिलकर एक फंड रेजिंग की है पाकिस्तान फ्लड के लिए। और यहाँ पे पूरी लोअर मेनलैंड की कम्युनिटी ने यहाँ पे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। आइए हम यहाँ पे अपने दोस्तों से और वॉलंटियर से पूछते हैं कि इन्होंने आज की फंड रेजिंग में जिस तरह से मेहनत से काम किया है, इनसे हम इनके ज़ुबानी पूछते हैं। जी हसन, आप बोलें, कोई लफ्ज़ बोलें यहाँ पे। I'll speak in English. Okay, yeah, go ahead. Thank you. First of all, thanks. A huge shout out to Red FM and the PCCA for making this happen. We couldn't have done it without their support. It's been a long day with all the volunteers, everyone here included. We hustled and we bustled this Thursday, and we're just still counting. But definitely the support is going to go to the right people. It's the people who are in need in Pakistan. Islamic Relief is on the ground, as all of you know, I'm sure. But yeah, thank you to everyone, to the communities and the organizations involved. Thank you very much. Naveed, you guys are volunteering here. Go ahead and let the people know. मैं सबसे पहले तो अपनी पूरी कम्युनिटी का शुक्रिया अदा करूँगा कि वो बढ़ चढ़ कर उन्होंने हिस्सा लिया। तमाम ही कम्युनिटीज़ ने जो यहाँ पर रेडियोथॉन पे हिस्सा लिया। पाकिस्तानी कैनेडियन कल्चर एसोसिएशन बहुत शुक्रगुजार है आपकी कि आप इस तरह बढ़ चढ़ कर आपने हिस्सा लिया। दूसरे नंबर पे जहाँ पे हमने बहुत सारी नई चीज़ें देखी, जहाँ पे बच्चे आ रहे थे, बहुत छोटे बच्चे अपने पिगी बैंक्स उन्होंने डिलीवर किए। जहाँ पे आप बहुत बुज़ुर्ग जो थे, जो अभी मुझे पता चला कि 95-96 ईयर ओल्ड, वो आए और उन्होंने अपने पैसे दिए। और ये एहतियात जो हैं ये बड़े कीमती हैं हमारे लिए, और ये पाकिस्तान फ्लड के पास जाएंगे। इसी तरह हमने अपने बहुत सारे और दोस्त भी यहाँ पे देखे, एक बहुत अच्छे दोस्त भी डिस्कवर किए। तो उनमें से एक का मैं ज़रूर रिकग्नाइज़ करना चाहूँगा। यहाँ पे तारिक यकूब साहब हैं, काइंडनेस चेन ऑफ चिलावैक के प्रेसिडेंट, जिन्होंने आज सारे दिन ही इन्होंने ग्राउंड पे हमारे रह के पूरा दिन किसी ब्रेक लिए बगैर ये यहाँ पे ना सिर्फ इन्होंने इस्लामिक रिलीफ कनाडा की हेल्प करते रहे, बल्कि ये हमारे साथ शाना बिशाना खड़े होकर इन्होंने सबूत दे दिया कि हमारी कम्युनिटी में हीरे हैं और वो हीरे मौजूद हैं। जैसे कि आप हमारे साथ देख रहे हैं, बहुत सारे और हीरों में ये एक बहुत ही नायाब हीरा हमने डिस्कवर किया है, दरियाफ्त किया है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैं तो आपका शुक्रगुजार हूँ। हम आप सारी कम्युनिटी के बहुत शुक्रगुजार। बहुत शुक्रिया। वकार साहब, आप बताएं कि आपने जो यहाँ पे देखा, माहौल देखा, कैसा था? यहाँ पे लोगों का इंथुजियाज़म कैसा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इंतखाब भाई। अल्फाज जितना नवीद भाई ने शुक्रिया अदा किया, उसके बाद जो है अल्फाज नहीं मिलेंगे कि कौन से अल्फाज इस्तेमाल करके हम शुक्रिया करने का हक अदा कर सकें। तो लेकिन आज सुबह से जिस तरह का माहौल यहाँ पर था, उससे दिल के अंदर एक इत्मीनान और एक यकीन की कैफियत आ रही थी कि दुनिया के अंदर इंसानियत जो है वो ज़िंदा है, और उससे हमें मायूस नहीं होना चाहिए। और इस वक्त तक जबकि हम अपना प्रोग्राम रैप अप कर चुके हैं, सुबह 8 से लेकर शाम 6 बजे तक था, अभी तक लोग यहाँ पर आ रहे हैं और इस उम्मीद पे आ रहे हैं कि उनको हम यहाँ पर मिल जाएंगे, वो डोनेट कर पाएंगे। तो मैं बस यही कहूँगा कि जिन लोगों ने भी दामे दरम ने इसमें हिस्सा लिया है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको बहुत इसका अजर दे। शुक्रिया। With me, volunteer Teresa Nan is here. You want to say something about today's fundraising event? Assalamualaikum. I am representing the Asian community in support of those enduring the Pakistan floods, and I thank everyone in the community and beyond who has shown support for our dear brothers and sisters in Pakistan and beyond. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Sajid Amir, you want to say something? I think Naveed Bhai and Wakar Bhai already says a lot about the event and all the effort. And today's our hero is brother Tariq Yaqub Bhai. Tariq was just coming for work yesterday and he heard about something and he stopped by. And since then, he's with us. And मेरा ख्याल है कि तारिक भाई
we really appreciate, and I think you just win our hearts. Let's see. Let's talk about Tariq Bhai. Tariq Bhai is volunteering in Chelabek and Surrey. Everywhere we can see him. Go ahead, Tariq Bhai. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बस पता चला कि पाकिस्तान के फ्लड मुतासरीन के लिए ये फंड रेजिंग हो रहा है, और नवीद भाई माशाल्लाह क्या बात है, इनका ये पूरा प्रोग्राम था और इस्लामिक रिलीफ के साथ मिलके, इस्लामिक रिलीफ में हमारे साथ भी जब चिलेवैक की साइड में फ्लडिंग हुई थी लास्ट ईयर, बड़ा काम किया हमने इनके साथ मिलके। तो अगेन आज फिर वही मौका मिला, तो हमारा तो मोटिव ही ये है कि सर्व द कम्युनिटी वी लिव इन। सो कम्युनिटी को पे बैक करना चाहिए, वो आप जिस्मानी मेहनत से करें, अपने पैसे से करें, जैसे भी करें। तो मैंने कोई ख़ास नहीं, बस अपनी ड्यूटी अदा की है। जो मुझ पे एक कर्ज था वो कोशिश किया है कि किसी तरह उतरे, अब बाकी तो आप दोस्तों के सामने हैं। वेरी गुड। ये कर्ज जो है वाकई कम्युनिटी जो है किसी तरह से कोशिश कर रही है। तौसीफ भाई, आप कुछ कहना चाहेंगे? जी, मैं इंतहा भाई आपका और दिल अपना पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपके तवस्सुत से हमारी बात जो है वो आपके नाज़रीन तक पहुँच रही है। और मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे जितने वॉलंटियर्स आज सुबह से, काफ़ी ज़्यादा वॉलंटियर्स जो हैं सुबह 8 बजे से अभी तकरीबन 7 बज गए हैं, और अभी तक यहाँ पे आपने देखा है कि वो काम कर रहे हैं। और इसके अलावा मैं जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं बियॉन्ड रिलीजन एंड रेस, मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। यहाँ पे रेड एफएम ने हमारा साथ दिया और दे जॉइन हैंड्स विद अस, और इस्लामिक रिलीफ कनाडा के जितने वॉलंटियर्स हैं उनको भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और आपके तवज्जुह से इंतहा भाई मैं दोबारा अपील करूँगा कि मैं पाकिस्तान से अभी इसी वीकेंड पे वापस आया हूँ, और मैं जो कुछ देख के आया हूँ, हम पाकिस्तानियों का फ़र्ज़ बनता है कि ये आज या कल या अभी ये ख़त्म होने वाला सिलसिला नहीं है। तो इसको हम जितना भी अपना कंटिन्यूस कर सकें, जब जब हमारे पास अवेलेबल हो, ये अपॉर्चुनिटी हो, हम लोग अपना हिस्सा इसमें डालें। और जो कैलेमिटी है वो आज किसी पे आई है, खुदा न खास्ता कल हम पे आ सकती है। और मैंने बहुत सारी आम फैमिलीज़, जो पढ़ी लिखी फैमिलीज़, उनको जिनके पास घर था, जिनके पास जॉब थी, उनको विद इन हाफ एन आवर वाइप आउट होते देखा है। और ये किसी के साथ भी हो सकता है। इसके लिए हम लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि जितना भी हम लोग उसमें अपना हिस्सा डाल सकते हैं, जितना भी डाल सकते हैं, और हमारा दीन भी यही कहता है, और हमारा फ़र्ज़ भी ये बनता है पाकिस्तानियत के हिसाब से कि हम इसका करें। तो आपका शुक्रिया इंतहा भाई, दिल अपना पाकिस्तान का शुक्रिया कि आप इस मैसेज को क्रॉस कर रहे हैं। आपके नाज़रीन का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।